उठो बेटा, इस एयर होस्टेस के सामने हमें इज्जत ना उतारो। अरे इज्जत तो क्या, हम तुम्हें चट्टे में उतारेंगे। क्या कर लोगे बताओ? कुछ ज्यादा ही बोल रहा बेटा, जबान खींच देंगे तुम्हें अभी। खींच के बताओ, खींचो ना। बड़े आए फेंको कहीं के। ये सर, अगर आप दोनों में से किसी को कुछ चाहिए होगा तो हमें आवाज दे दीजिएगा। अरे ये तो बड़ा प्रॉब्लम हो गई मैडम। क्यों सर, क्या हो गया? ये महाशय आवाज कैसे देंगे? ये तो भौंकने वाले कुत्ते ही ना। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।